साथ आप सभी को मेरे चैनल में स्वागत है। सर्दी के मौसम में सर्दी और खांसी का होना। अगर आपको खांसी है और बहुत सारा दवा खाने के बाद भी आपको सर्दी के मौसम का खांसी नहीं जा पा रहा है, तो आपको केवल 2 होम्योपैथिक दवा उपयोग करनी है। पहली दवा है आर्सेनिक एल्बम 30। इसको 5 बूंद करके दिन में 3 बार लेनी है। और दूसरी जो दवा है वो दवा आपका कॉस्टिकम 200। इस दवा को भी आपको 5 बूंद करके दिन में 3 बार लेनी है। मात्र 1 सप्ताह दोनों दवा का उपयोग करते हैं तो आप देखेंगे कि आपका सर्दी खांसी जड़ से ठीक हो गया। ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।